हरे मैदानों के बीच रहती थी टीटली, एक नन्ही चतुर चिड़िया। हर सुबह वो झरने के पास गुनगुनाते हुए दाने चुनती थी। एक दिन खेतों में आग लग गई। सारे पक्षी घबरा गए और डर के मारे इधर उधर उड़ने लगे। लेकिन टीटली भागी नहीं। उसने ध्यान से देखा, हवा किधर जा रही है, आग कैसे बढ़ रही है। टीटली उड़कर एक पुराने जलनाले तक पहुंची। फिर बोली, अगर हम पत्तियां डालें तो पानी नीचे खेतों तक पहुंचेगा। सभी ने मिलकर मेहनत की, पानी खेतों में पहुंचा और आग बुझ गई। टीटली मुस्कुराई, डर से नहीं, समझ से लड़ो, यही असली उड़ान है।